काफी दिनों के बाद दोस्तों हम अपने प्रोफेशनल काम पर आ गए। आज सुबह मुझे एक अर्जेंट कॉल आया कि जहां लोगों के इंजन रिपेयर होते हैं वहां वर्कशॉप की क्रेन अचानक बंद हो गई है। कॉल मिलते ही तुरंत साइट पर निकल पड़े क्रेन रिपेयरिंग के लिए। वहां जाकर चेक किया तो पता चला क्रेन के गियरबॉक्स के अंदर प्रॉब्लम है। फिर हमने गियरबॉक्स खोला और देखा कि गियर और शाफ्ट को कनेक्ट करने वाली चाबी टूट चुकी थी। उसके बाद शाफ्ट और गियर को हाइड्रोलिक प्रेस की सहायता से अलग किया और शाफ्ट को दोबारा वेल्डिंग करवा करके साइज बनाए। फिर गियर बॉक्स साइट पर जाकर दोबारा फिट किया और क्रेन सक्सेसफुली चालू हो गई। ऐसे ही इंजीनियरिंग वर्क में आपको दिखाता रहूंगा। आप और कौन सा काम देखना चाहते हैं कमेंट में जरूर बताइए।